Hi guys, welcome to Unacademy Presents Bank Regulatory Body Exams. So I hope the audio and video is clear so that I can begin with the session. So yes, let's get started guys. This is Ruhi, your verified educator and your category expert at Unacademy, specialized in handling multiple subjects for your bank regulatory body exams like RB grade B, SEBI grade A, PFRDA and all other regulatory body exams. So guys, this is your current affairs series, okay? So which I have started every day at 9 PM every Monday to Friday here on this particular channel at 9 PM. So you don't have to miss this quiz guys in case you are preparing for any bank or regulatory body exams. Okay, every Sunday there will be a quiz, there will be a weekly quiz on Unacademy special class under the bank regulatory body category, okay, where you can attend the quiz live, okay, with the help of the poll and leaderboard. So guys, let's get started with this session. These are the top educators under the category. ओके सो बैंक रेगुलेटरी बॉडी में आपके ये सारे एजुकेटर्स पढ़ाते हैं. अगर मैं बैचेस की बात करूं तो दिस इज द बेस्ट प्लेटफॉर्म फॉर बैंक रेगुलेटरी बॉडीज विद अनलिमिटेड एक्सेस टू लाइव बैचेस एवरी मंथ विद क्वालिफाइड टॉप एजुकेटर्स. ओके, फुल लेंथ टेस्ट, मॉक टेस्ट, सेक्शनल टेस्ट एडेड एवरी मंथ विद 100% ट्रस्ट ऑफ लर्नर्स एंड क्वालिटी कंटेंट अवेलेबल ऑन दिस प्लेटफॉर्म. Guys, these are the list of educators teaching live under this category, which with their ongoing and upcoming batches for this particular exams. So in the upcoming days, we will also be covering many other specialized examinations which require a dedicated preparation. Very good evening, Saurav. Very good evening, Sanju, Bhavesh, and yeah, Saurav. So yes. So this is a batch course for RB grade B guys, where the entire team is teaching here for each of the subjects like economic, social issues, finance, management and current affairs. The next batch is for SEBI, okay, which is my exclusive basic to advanced batch for RB grade B, okay, in which I am covering the entire syllabus, okay, right from basic to an advanced level for your mains as well as interviews. Then again I have one more batch, one stop solution, okay, जिसकी भी शुरुआत 29 सितंबर से हुई थी. इसमें भी जो है सारे सब्जेक्ट्स, छह सब्जेक्ट्स अलोंग विद करंट अफेयर्स, एक और सब्जेक्ट है, सात सब्जेक्ट्स जो मैं इस बैच में कवर कर रही हूँ. ठीक है गाइस, आप इनमें से कोई भी या फिर इनमें से सारे बैचेस को आप एनरोल कर सकते हो. ओके, जयबन कैप के बैचेस भी जो है यहाँ से स्टार्ट हो चुके हैं. सो इस कैटेगरी में या फिर कोई भी कैटेगरी में आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो रूही लाइव ये कोड आप यूज कर सकते हो. एंड आई वुड सजेस्ट यू टू गो फॉर अ कॉम्बो सब्सक्रिप्शन ऑफ बैंक एंड रेगुलेटरी बॉडी सो दैट यू गेट योरसेल्फ प्रिपेयर्ड फॉर प्रीलिम्स, मेंस एंड इंटरव्यू. चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड विद द सेशन टुडे. ओके, एवरीथिंग इज सेट एंड लेट्स गेट स्टार्टेड विद द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन ऑन टू ऑफ 10th नवंबर. सो आर यू गाइस रेडी फॉर द फर्स्ट क्वेश्चन? या स्टार्ट करते हैं. पहला क्वेश्चन है, यूनियन मिनिस्टर फॉर कॉमर्स एंड इंडस्ट्री पीयूष गोयल हैज लॉन्च्ड द थर्ड एडिशन ऑफ लॉजिस्टिक ईज अक्रॉस डिफरेंट स्टेट्स रिपोर्ट 2021. अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट व्हिच स्टेट टॉप्स द लिस्ट? रिपोर्ट का नाम है लॉजिस्टिक ईज अक्रॉस डिफरेंट स्टेट्स. ओके, लॉजिस्टिक जो कि आपका ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, इजी एक्सेस, सबसे ज्यादा ग्रोथ किस स्टेट में देखने मिली है या फिर टॉप में कौन सा स्टेट है? सो ऑप्शंस है हमारे पास हरियाणा, महाराष्ट्र, यूपी या फिर कर्नाटक. ओके, सो लेट मी चेंज द ऑप्शन हियर. सो कैन यू टेल मी द करेक्ट आंसर गाइस? इट इज गुजरात एक्चुअली. ओके, सो गुजरात था ऑप्शन, ओके, जो कि ऑप्शन में नहीं था. Let me tell you answer. Gujarat is the correct answer, guys. तीसरा edition रहा है इसमें. So इस report के मुताबिक leads report का full form याद रखना है. Logistic is across different states. Okay, logistic sector मतलब transportation में सबसे अच्छा करने वाला जो state है गुजरात रहा है इस साल. Best performing state बन चुका है, जिसके बाद उत्तर प्रदेश ने भी
नो अच्छी खासी इम्प्रूवमेंट दिखाई है. ओके, तो टॉप इम्प्रूवर इज यूपी एंड गुजरात हैज टॉप्ड दिस एंड इट ऑक्यूपाइड द फर्स्ट पोजीशन, वेयर एज हरियाणा सेकंड पे है एंड पंजाब थर्ड प्लेस पे रहा है. ओके, सो गुजरात के चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र भाई पटेल है. नेक्स्ट, व्हिच स्टेट इशूड नॉड फॉर टिश्यू कल्चर बेस्ट सीड पोटैटो रूल्स. अब पोटैटो प्रोडक्शन के लिए टिश्यू कल्चर बेस्ट सीड पोटैटो रूल्स इसमें इनमें से किस स्टेट ने जारी किए हैं? मध्य प्रदेश, यूपी, हरियाणा, पंजाब. वेरी करेक्टली आंसर. द आंसर हियर इज पंजाब हैज इशूड द टिश्यू कल्चर बेस्ट रूल्स, राइट, बेसिकली टू इंप्रूव द प्रोडक्शन ऑफ पोटैटो थ्रू दिस पर्टिकुलर सिस्टम. ठीक है, सो याद रखना है गाइस, पंजाब ने किया है. चीफ मिनिस्टर है पंजाब के चरणजीत सिंह चन्नी एंड द नेम ऑफ पंजाब इज मेड आउट ऑफ टू वर्ड्स, दैट इज पंच, जिसका मतलब है फाइव, एंड आप मतलब वाटर, लैंड ऑफ फाइव रिवर्स. ओके, पंजाब, द लैंड ऑफ फाइव रिवर्स. पंजाब ये वर्ड इस तरीके इस वर्ड से डिराइव किया गया है. एक एडिशनल इंफॉर्मेशन यहाँ पे इसलिए डाला है बिकॉज सर्टेन क्वेश्चंस आर आस्क्ड आउट ऑफ द बॉक्स. ओके, दीस डेज फ्रॉम द स्टैटिक फैक्ट और फ्रॉम द हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू इवन इन द बैंक एग्जाम्स. तो याद रखना है गाइस. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द थीम ऑफ दिस ईयर साइबर सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस कॉकॉन. यस, हैकिंग एंड साइबर सिक्योरिटी, डेटा प्राइवेसी एंड हैकिंग, इम्प्रोवाइज, अडॉप्ट एंड ओवरकम साइबर अटैक. सो ये दिन कब मनाया जा रहा है या फिर इस साल जो है इसका थीम क्या रहा है, ये आपने मुझे बताना है. Yes, can you try this question? Cyber Security Conference COCON ka theme is saal raha hai improvise, adopt and overcome. Very correct. Saurabh, Chetan and awesome. So is saal jo hai iska 14th edition raha hai, 14th. Okay, basically 10 se 13 November ke beech mein ye manaya ja raha hai. So is saal COCON basically is aiming at improvising, adopt and overcome. It will be held virtually, okay, 10 से 13 नवंबर के बीच में ये virtual organize किया गया है. 14th edition यहाँ से important है. Cyber Security Conference है COCON, जिसको inaugurate किया गया है General Bipin Rawat जी के द्वारा. ठीक है, conference को किसने inaugurate किया है, यहाँ से सवाल बन सकता है. Okay, this is conducted by Kerala Police in association with two NPOs, that is non-profit organization societies, the policing of cyberspace and Information Security Research Association. ये दो non-profit organization है जो दोनों इसको conduct कर रहे हैं. अगला सवाल है, Brickwork Rating is a SEBI registered credit rating agency, जिसकी headquarters कहाँ पे है? Bangalore में, Mumbai में, Delhi में, Chennai में. Very good evening Tanishka. So where is the headquarters of Brickwork Rating? Static question है because अपने projections की वजह से news में रहा है. Please share the link with your friends guys so that all of you can benefit and score maximum in your GA section. Yes, Brickworks Rating, SEBI registered credit rating agency है, जिसकी headquarters B4 Brickwork B4 Bangalore में है. Okay, so Bangalore is the headquarters. India का homegrown credit rating agency है. Okay guys, जिसको establish किया गया था साल 2007 में. Static की बात करें तो Vivek Kulkarni इसके chairman है, फाउंडर एमडी भी रहे हैं. ठीक है, एंड ही इज एन इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर फ्रॉम कर्नाटका. ठीक है, विवेक कुलकर्णी जी का नाम यहाँ से याद रखना है एज द चेयरमैन, फाउंडर एंड एमडी ऑफ ब्रिकवर्क इंडिया. नेक्स्ट, डोमेस्टिक रेटिंग एजेंसी ब्रिकवर्क रेटिंग ऑन मंडे हैज रिवाइज इट्स ग्रोथ एस्टिमेट फॉर द कंट्रीज ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जीडीपी. फिस्कल 2022 के लिए इन्होंने ग्रोथ एस्टिमेट कितना किया है? प्रोजेक्शन अगर आपको पता है तो वो भी आप बता सकते हो. प्रोजेक्टेड कितना रहा था एंड एस्टिमेशन गलत. ओके, वेरी करेक्ट. सो या इट इज 10 to 10.5%. ओके, 10 से 10.5% का करंट फाइनेंशियल ईयर के लिए
ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट एस्टिमेट किया गया है एंड अर्लियर एक्सपेक्ट किया गया था 9% का ग्रोथ. ओके सो रिमेंबर दिस 10 to 10.5% एज पर ब्रिक्स रेटिंग एजेंसी. Next, who has been appointed as the chairman and managing director of PTC India Limited? Appointment se question hai PTC India Limited ke chairman and managing director kaun bane hain? Rajit Kumar Mishra, Rajnish Sharma, Deepak Amita, Vivek Chandra. Okay, so yes, very correctly answered, all of you. राजीव कुमार मिश्रा. ओके राजीव कुमार मिश्रा जो है अपॉइंट किए गए हैं एज द मैनेजिंग डायरेक्टर मार्केटिंग एंड बिजनेस. ओके फॉर द पीटीसी इंडिया लिमिटेड. पीटीसी इज पावर ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया. ठीक है सो दीपक अमिताभ जी को रिलीव किया गया है और इनके जगह पे राजीव कुमार मिश्रा जी अभी डायरेक्टर बने हैं. पीटीसी इंडिया के बारे में कुछ स्टैटिक आपको ध्यान में रखना है गाइस. ये लीडिंग प्रोवाइडर है आपके पावर ट्रेडिंग सॉल्यूशंस का इंडिया में और ये एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप फर्म है. मतलब कि गवर्नमेंट और प्राइवेट एंटिटी का ये एक पार्टनरशिप है जो कि पावर ट्रेडिंग के लिए सॉल्यूशंस प्रोवाइड करता है. ओके सो इट इज अ पीपीपी मॉडल फोकसिंग अपॉन द पावर सेक्टर इन आवर कंट्री एंड इट हैज अपॉइंटेड द डायरेक्टर राजीव कुमार मिश्रा. Next, 13-year-old girl Tajamul Islam won a gold medal in World Kickboxing Championship recently. She is a native of किस स्टेट से बिलोंग करती है? मणिपुर, जम्मू एंड कश्मीर, आसाम या फिर वेस्ट बंगाल से? Yes, very correct answer. Okay, 13 वर्ष की ताजमुल इस्लाम जिन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है जम्मू कश्मीर से बिलोंग करती है. वर्ल्ड की बॉक्सिंग चैंपियनशिप की विजेता रही है. इसका वेन्यू आपको याद रखना है गाइस कायरो इजिप्ट में ये हुआ था वर्ल्ड की बॉक्सिंग चैंपियनशिप. ओके सो श्री मनोज सिन्हा लेफ्टिनेंट गवर्नर है जम्मू एंड कश्मीर के. ये स्टैटिक यहाँ से इम्पोर्टेंट है और ये वेन्यू इस पर्टिकुलर चैंपियनशिप का आपसे पूछा जा सकता है. एक और चीज यहाँ से किस कैटेगरी में इन्होंने यह खिताब जीता है तो अंडर 14 कैटेगरी में गोल्ड मेडल इन्होंने हासिल किया है. फाइंडिंग अ स्ट्रेट लाइन बिटवीन द ट्विस्ट एंड टर्न्स इज अनवील्ड बाय विच ऑथर. कौन ऑथर रहे हैं? अरुणोदय कुमार, एमएनआर सावंत, असीम चावला या फिर माहेश्वरी देवी? Yes, very correctly answered. The author is Asim Chawla. Okay, Asim Chawla ji ki book hai. India ke leading top tax lawyer bhi hai. Aur well-known international tax and policy expert hai Asim Chawla. Jinhone apni book hal hi mein release ki hai. Finding a straight line between twists and turns and imperfect yet honest reflections of Indian tax landscape. Aur is book ko publish kiya gaya hai Matrix Publishers ke dwara. Theek hai? एडिशनल फैक्ट यहाँ से ध्यान में रखना है मैट्रिक्स पब्लिशर इसे पब्लिश कर चुके हैं. व्हिच एडिशन ऑफ गोवा मैरिटाइम कॉन्क्लेव जीएमसी 2021 ऑर्गेनाइज किया गया है इंडियन नेवी के द्वारा एट नेवल वॉर कॉलेज गोवा में? एडिशन आपको बताना है जीएमसी दैट इज गोवा मैरिटाइम कॉन्क्लेव का. ओके सो यस एक्चुअली बी सही जवाब है. सौरभ इज करेक्ट. थर्ड एडिशन रहा है. ठीक है तीसरा एडिशन है गोवा मैरिटाइम कॉन्क्लेव का. ऑर्गेनाइज इसको किसके द्वारा किया है? इंडियन नेवी ने ऑर्गेनाइज किया है. 7 से 9 नवंबर के बीच में नेवल वॉर कॉलेज गोवा में ये चल रहा था एंड इस साल इसका थीम जो रहा है मैरिटाइम सिक्योरिटी एंड इमर्जिंग नॉन ट्रेडिशनल थ्रेट्स अ केस ऑफ प्रोएक्टिव रोल ऑफ आईओआर नेवीज. Okay, so basically theme is important and the venue here is important and the edition is also important. Next, PM Modi dedicates a nation multiple national highway and road projects for boosting connectivity to Pandharpur. So Pandharpur ye city kis state mein located hai? Gujarat, Maharashtra, Rajasthan ya fir Punjab? मोदी जी ने हाल ही में नेशनल मल्टीपल
नेशनल हाईवे रोड प्रोजेक्ट्स जो है पंढरपुर में कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए डेडिकेट किए हैं। सो पंढरपुर ये सिटी जो है लोकेटेड है महाराष्ट्र में गाइस। ओके सो इट इज अ सिटी लोकेटेड इन महाराष्ट्र व्हिच इज नोन फॉर डिवोटीज यहाँ पे जाके अपने रिचुअल्स को वॉक करते हैं एंड दे परफॉर्म द रिचुअल्स एट दिस प्लेस इन महाराष्ट्र। ओके एंड दोस आर टर्म्ड एज दिस आर टर्म्ड एज वारकरीज। ओके इनको मराठी में वारकरीज कहते हैं, ठीक है। सो यस, सो यहाँ पे आपको सिटी इम्पोर्टेंट है एंड ये महाराष्ट्र से है जहाँ पे मोदी जी ने डेडिकेटेड नेशनल हाईवे एंड रोड प्रोजेक्ट्स की स्थापना की नींव रखी है। Which country has launched world's first earth science satellites, Gangmu or SDG Sat 1? China है, US है, North Korea या फिर South Korea? Yes guys, if you enjoy the session, please do share the link with your friends and also hit the like button. इनमें से किसने दुनिया का पहला अर्थ साइंस सैटेलाइट वांगमू SDG Sat 1 को डेवलप किया है? बिल्कुल सही जवाब। सो यस इट इज चाइना व्हिच हैज डेवलप्ड वर्ल्ड्स फर्स्ट अर्थ साइंस सैटेलाइट। सैटेलाइट का नाम यहां से इंपॉर्टेंट है, वांगमू या फिर SDG Sat 1 भी आपको याद रखना है। इसको हाल ही में चाइना के द्वारा लॉन्च किया गया है फ्रॉम ताइयुन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर इन नॉर्थ ईस्टर्न शैंसी प्रोविंस। ओके, क्वेश्चन डिफिकल्ट बनाने के लिए कई बार आपसे प्रोविंस का नाम भी जो है पूछ सकते हैं। शैंसी प्रोविंस है चाइना का। ओके सो चाइना के प्रेसिडेंट जी जिनपिंग है। करेंसी ऑफिशियल करेंसी रेनमिनबी है एंड यूनिट ऑफ अकाउंट के लिए युआन चलता है, राइट। सो हियर द करेंसी इज रेनमिनबी एंड कैपिटल ऑफ चाइना इज बीजिंग। नेक्स्ट, हु हैज वॉन द 2021 मेक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स held in the autodrome Hermanos Rodriguez in Mexico City? Thank you for sharing, Sanju. Thank you so much. C. Leclerc, Sergio Perez, Lewis Hamilton, Max Verstappen. Yes, very correctly answered. मार्क्स वर्स्टैपेन ने जीता है 2021 का मेक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स। ओके गाइस, संडे को ये जीता है इन्होंने। 19 पॉइंट्स क्लियर ऑफ लेविस हैमिल्टन फॉर्मूला 1 की चैंपियनशिप विद 4 रेसेस रिमेनिंग। बेसिकली रेड बुल के मार्क्स वर्स्टैपेन ने ये फीट अचीव किया है, ठीक है। सो 7 टाइम्स वर्ल्ड चैंपियन हैमिल्टन रह चुके हैं जिन्होंने सेकंड पोजीशन हासिल की है फ्रॉम मर्सिडीज, ठीक है। सो याद रखना है सेकेंड प्लेस पे मर्सिडीज के लेविस हैमिल्टन रहे हैं एंड फर्स्ट प्लेस पे रेड बुल के मैक्स वर्स्टैपेन रहे हैं। हु इज द ऑथर ऑफ न्यू बुक टाइटल एन इकोनॉमिस्ट एट होम एंड अब्रॉड अ पर्सन जर्नी मार्केट? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस बुक के ऑथर कौन है? अमर्त्य सेन, शंकर आचार्य, जयराम रमेश या फिर आसिम चावला? Actually a tough question. Author of the book An Economist at Home. Okay, An Economist at Home and Abroad, A Personal Journey. Okay, so basically autobiography hai guys of Shankar Acharya. Okay, Shankar Acharya ki book hai ye. New book title yaad rakhna hai aapko. इसके अलावा अगर हम बाकी ऑथर्स की बात करें, अमर्त्य सेन की न्यू बुक है होम इन द वर्ल्ड। ओके, अमर्त्य सेन होम इन द वर्ल्ड, शंकर आचार्य जी की न्यू बुक इकोनॉमिस्ट एट होम एंड अब्रॉड, अमर्त्य सेन की बुक विच इज अ मेमोयर, वाइल शंकर आचार्य की जो है ऑटोबायोग्राफी है अ पर्सनल जर्नी, ठीक है। सो अमर्त्य सेन जी की जो बुक है ये मेमोयर है एंड शंकर आचार्य जी की ऑटोबायोग्राफी है। तो ऑटोबायोग्राफी ऑथर की एंटायर लाइफ को कवर करती है अप टू द पॉइंट ऑफ राइटिंग, जिस मतलब ऑटोबायोग्राफी खुद के बारे में, खुद के जर्नी के बारे में लिखना वो एक ऑटोबायोग्राफी होती है, जबकि मेमोयर जो होता है इट ओनली फोकसेस ऑन द पार्ट ऑफ ऑथर्स लाइफ। ओके, कुछ हिस्सा ही मेमोयर में डिपिक्ट किया जाता है जबकि ऑटोबायोग्राफी पूरे लाइफ के बारे में होती है।
selected as International Gymnastic President. Farid Gabo, Morelli Wandome, Bruno Grandi, Yafi Yuri Tito. Good try, very correct. So basically, hapa option B is correct. Morinari Wantanbe, International Gymnastic President bane hai. Okay, इनको re-elect किया गया है अगले 3 सालों के लिए. 3 year का tenure इनका है as the president. Okay, as the president of Gymnastic Federation. Okay, Gymnastic Federation. So Wantanbe कहाँ से belong करते हैं? Japan से. इन्होंने 81 to 47 81 वोट्स जीते हैं अगेंस्ट 47 फारिद गैबो के अगेंस्ट. ओके, सो गैबो इज द प्रेसिडेंट ऑफ जिम्नास्टिक यूरोपियन गवर्निंग बॉडी एंड मिनिस्टर ऑफ यूथ एंड स्पोर्ट्स इन अजरबैजान गवर्नमेंट. ओके, सो गैबो अजरबैजान गवर्नमेंट के प्रेसिडेंट है जिम्नास्टिक यूरोपियन गवर्निंग बॉडी से. एंड मोरिनारी वानथनबे को रीइलेक्ट 3 सालों के लिए किया गया है एज द इंटरनेशनल जिम्नास्टिक फेडरेशन की नई प्रेसिडेंट. How much amount was approved by Delhi government under emergency COVID-19 response package? Mark it as a very, very important question. ₹1,568, ₹1,568, ₹1,256 crores, or ₹1,544 crores. All of you are guessing. Some are saying A, B, D. Okay. Okay. कुछ बच्चे D कह रहे हैं, जो कि गलत है. ₹1,544 crores. ठीक है, हाल ही में दिल्ली गवर्नमेंट ने इमरजेंसी कोविड-19 रिस्पांस पैकेज अनाउंस किया है 1,544 करोड़ का. ठीक है, 1544, इजी टू रिमेम्बर. दिल्ली कैबिनेट के द्वारा अप्रूव किया गया है. ठीक है, इन ऑर्डर टू बी प्रिपेयर फॉर द पॉसिबिलिटी ऑफ थर्ड वेव ऑफ कोविड-19. सो बेसिकली यहाँ पे इम्पोर्टेंट आपका फिगर है. कई बार आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि 1,544 करोड़ ये पैकेज किस के द्वारा अनाउंस किया गया है, किस गवर्नमेंट के द्वारा अनाउंस किया गया है. सो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल जी है. सो दैट्स ऑल फॉर द डे गाइस. आई होप आपको सेशन अच्छा लगा. ओके, एंड कुछ बूस्टर क्वेश्चंस, कुछ यूनिक क्वेश्चंस भी मैं आपको कवर करूंगी संडे के वीकली क्विज के अंदर. ओके, वीकली क्विज ऑन स्पेशल क्लासेस विल कवर सम एडिशनल बूस्टर क्वेश्चंस आल्सो, सो दैट यू कीप योरसेल्फ prepared with advanced level questions also for your bank and regulatory body exams. Always do remember the session is important for pre as well as mains of RBI grade B and even SBI, IBPS, RRB, everything. Okay guys, I'll share the PDF on the Telegram channel. Okay, Telegram channel crack regulatory body with Ruhi ma'am. Okay, crack regulatory body with Ruhi ma'am, you have a simple concepts. ये भी आप सर्च कर सकते हो एंड चैनल को ज्वाइन कर सकते हो एंड यू विल फाइंड द पीडीएफ देयर. ओके, आई शेयर द पीडीएफ बिफोर द क्विज. ठीक है, दैट्स ऑल फॉर द डे गाइस. होप टू मीट यू टुमारो एट द सेम टाइम. टिल देन थैंक यू, बाय बाय, टेक